राजस्थान की सबसे लग्जूरियस ट्रेन पैलेस ऑन द व्हील्स भारत की पहली लग्जरी ट्रेन है जो पहली बार 26 जनवरी 1982 में चली थी। इस ट्रेन में आपको एयर कंडीशनर, सैलून, कार, व्यक्तिगत सेवाओं से लेकर बार, बेडरूम, लॉन्ज, पेंट्री, किचन जैसी तमाम सुविधाएं मिलेंगी। पैलेस ऑन द व्हील्स का सफर 7 से 8 दिन का होता है, जिसमें आपको जयपुर, माधवगढ़, चित्तौड़गढ़ जैसे तमाम राजस्थानी शहर घूमने को मिलेंगे। यह ट्रेन मुख्य तौर पर दिल्ली से चलती है और वहीं पर आपको वापस उतारती है। अगर आप भी इस ट्रेन में जाना चाहते हो तो आपको इसकी बुकिंग 60 दिन पहले करानी होगी। आप शुरुआत में टिकट का 25% शुल्क देकर भी इस ट्रेन की टिकट बुक करा सकते हैं।